फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं डॉक्टर रितु जैन, मैं एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूँ और आज मैं जिस टॉपिक पे बात करना चाहती हूँ वो है होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर कफ। स्पेशली कफ के लिए मैं आपको आज बताऊंगी कि कफ के कितने कॉजेज होते हैं। स्पेशली 10 कॉजेज मैं बताऊंगी कि किस किस वजह से, कौन कौन से रीजन की वजह से आपको कफ होता है, और साथ ही साथ इसकी टॉप 5 मेडिसिन भी बताऊंगी होम्योपैथिक जो की। तो मैं सबसे पहले बात करूंगी कि कफ क्या है। तो कफ जो एक होता है, एक रिफ्लेक्ट एक्शन होता है आपका किसी भी इरिटेंट्स के लिए, किसी म्यूकस के लिए आपके थ्रोट्स के थ्रू। तो ये जो होता है कफिंग आपको होती है, खांसी आती है जिसको हिंदी में बोलते हैं, तो वो मैं आज बताऊंगी स्पेशली 10 रीजंस। तो सबसे पहले जो कफ होता है वो किसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो जाना। किसी बैक्टीरियल और वायरल की वजह से इन्फेक्शन होता है, थ्रोट इन्फेक्शन बोलते हैं जिसको, और उसमें कफ आना, इरिटेंट्स आना आपके थ्रोट में, जिसकी वजह से आप उसके रिफ्लेक्ट एक्शन की में आप खांसते हैं। तो इसमें आप इसके अलावा जो सेकंड जो होता है वो है स्मोकिंग। स्मोकिंग की वजह से भी कफ होता है, स्मोकिंग की वजह से भी काफ़ी इरिटेंट्स हो जाते हैं आपके थ्रोट में और आपको कफिंग होना शुरू हो जाता है, खांसी आना शुरू हो जाती है। देन इसके बाद आता है अस्थमा। अस्थमा भी एक ऐसा है कॉज है जो कि क्रॉनिक कॉज है, एक तरीके से कहा जाए तो क्रॉनिक कफ जनरेट करता है कि क्रॉनिक कफ आपको होता है, लॉन्ग टाइम तक बना रहता है। अस्थमा की जब भी आपको प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी, आपको अस्थमा के अटैक्स आएंगे तो उसमें खांसी आने लग जाना, कफ होने लग जाना। तो अस्थमा की वजह से आपको खांसी आना मतलब ये क्रॉनिक कंडीशन एक हो जाती है। देन अब इसके बाद आता है नेक्स्ट, फोर्थ होता है निमोनिया। निमोनिया में भी आपको खांसी आती है। जनरली बच्चों में, छोटे बच्चों में निमोनिया हो जाता है तो उसकी वजह से खांसी आती है। उसमें बच्चों को साथ में बलगम्स भी आता है निमोनिया में। निमोनिया में स्पेशली जो लंग्स इन्फेक्टेड हो जाते हैं काफ़ी ज़्यादा, जिसकी वजह से म्यूकस बनता है ज़्यादा, और निमोनिया में कफ में म्यूकस बहुत ज़्यादा जम जाता है चेस्ट में, और उसकी वजह से खांसी आता है जिसमें आपको चेस्ट साउंड्स भी काफ़ी सारे मिलते हैं। देन इसके अलावा आता है वूपिंग कफ। वूपिंग कफ स्पेशली जो ड्राई कफ को बोलते हैं, आपके किसी भी वजह से थ्रोट में आपके बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाना और जब बहुत ज़्यादा इरिटेट होना, तो उसमें जो है ड्राई कफ्स आते हैं और कई बार काफ़ी साउंड्स होती है, बहुत लाउड साउंड्स आते हैं आपके थ्रोट से और आपके चेस्ट से वूपिंग कफ में। देन इसके बाद आते हैं 6 नंबर में पल्मोनरी एम्बोलिज्म, या फिर कहते हैं हार्ट डिजीज की वजह से आपको कफिंग होना। तो जनरली पल्मोनरी जो एम्बोलिज्म होता है वो आपकी हार्ट की जो वेन्स होती हैं, आर्टरीज होती है, उसमें एम्बोलिज्म बन जाना और उसकी वजह से आपको ऑब्स्ट्रक्शन होना, ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से आपको खांसी होना। देन 7th आता है ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस एक एक्यूट और क्रॉनिक दोनों डिजीज है जो कि जिसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है आपकी ब्रोंकाइस में। तो ब्रोंकस में इन्फ्लामेशन होने की वजह से आपको कफिंग होना, और साथ ही साथ उसमें आपको बलगम भी कभी निकलता है कभी नहीं रहता है। अगर एक्यूट कंडीशन है तो बलगम नहीं रहता है, अगर क्रॉनिक कंडीशन हो जाती है, म्यूकस ज़्यादा बनने लग जाता है, तो वाइट या येलोइश म्यूकस भी साथ में डिस्चार्ज होता है और कफ आपको होता है। तो ये होता है ब्रोंकाइटिस में। देन नेक्स्ट आते हैं 8th का आपका मैं बताऊंगी, वो है ट्यूबरकुलोसिस। ट्यूबरकुलोसिस में भी अगर आपको लंग ट्यूबरकुलोसिस हुआ है स्पेशली, तो लंग ट्यूबरकुलोसिस में आपको खांसी आती है और कई बार उसमें ब्लीडिंग भी आती है, ब्लीड भी होता है। आपने जनरली देखा होगा ट्यूबरकुलोसिस के पेशेंट को खांसते वक्त खून आ जाता है, और ड्राई कफ भी होता है, थोड़ा मॉइस्ट भी होता है, लेकिन इसका जो सिग्निफिकेंट आपका सिम्टम है वो है ब्लीडिंग होना कभी कभार। देन इसके बाद होता है लैरेंजाइटिस। आपके लैरिंग्स में इन्फ्लामेशन की वजह से कफिंग होना, तो लैरिंजाइटिस स्पेशली उसको बोलते हैं। देन इसके बाद होता है एक्यूट कंडीशन स्वाइन फ्लू। स्वाइन फ्लू में स्पेशली कफ होना। स्वाइन फ्लू एक एक्यूट कंडीशन है, एक एक्यूट फीवर है जिसमें आपको सर्दी खांसी भी होती है, तो उसकी वजह से आपको कफ होना। ये मैंने आपको 10 रीजंस स्पेशली बताए। इसके अलावा भी कई रीजंस होते हैं, जैसे कोई भी एक्यूट कंडीशन, कफ, कोल्ड की, फ्लू होते हैं, आपको सर्दी जुकाम होता है, सीजनेबल फीवर्स आते हैं, तो उसमें भी होता ही होता है। अब मैं इसमें बताऊंगी कि ट्रीटमेंट में आते हैं। तो ट्रीटमेंट में पहले मैं बताऊंगी स्पेशली जो ये सारी जो मैंने कंडीशंस बताई, तो सबसे पहले इंसान एलोपैथिक डॉक्टर्स के पास जो जाते हैं तो उसमें उनको एंटीबायोटिक्स दे दिया जाता है। वो एंटीबायोटिक्स जो होती है बहुत हार्मफुल हो जाती है, अगर आपको बार बार लेनी पड़ रही है, आपकी इम्यूनिटी वीक हो जा रही है तो और कंडीशन वो हो जाती है, वर्स्ट हो जाती है।
तो इसमें और मेडिसिन दी जाती हैं आपको ब्रोंकोडायलेटर्स। ब्रोंकोडायलेटर मेडिसिन भी आगे जाके आपके लिए बहुत ज़्यादा पेनफुल कंडीशन हो जाती है उसमें। और इसके अलावा कई डॉक्टर्स स्टेरॉइड्स देते हैं जब ये कंडीशंस कफ की क्रॉनिक हो जाती है, तो उसमें स्टेरॉइड्स वगैरह भी दे दी जाती है आपको तुरंत रिलीफ के लिए। बट वो तुरंत आपको इंस्टेंट रिलीफ जो है काफ़ी भारी पड़ सकता है अगर आप स्टेरॉइड्स मेडिसिन ले रहे हैं उसके लिए। तो इसके लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन होती हैं होम्योपैथिक। होम्योपैथिक मेडिसिन का एडवांटेज यही है कि वो आपके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, साथ ही साथ आपके इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करती है और अच्छा रखती है, जिससे आपको रिपीटेशन वगैरह ये सारी चीज़ों का जो जल्दी जल्दी होता है, अगर इम्यूनिटी वीक होती है तो वो भी कम करती है और कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। तो आज मैं अब इसके लिए बताऊंगी आपको टॉप 5 मेडिसिन बताऊंगी होम्योपैथिक के। देन सबसे पहले जो मेडिसिन आती है वो है बेलाडोना। बेलाडोना जो कफ होता है बहुत ज़्यादा वायलेंट कफ होता है, बहुत ज़्यादा उसमें आपका प्लेथोरिक फेस हो जाता है, आपके जो ब्लड सर्कुलेशन है काफ़ी हेड की तरफ हो जाता है, जब आप खांसते हैं तो एकदम रेड फेस हो जाता है, बहुत वायलेंट कफिंग होती है। तो इसकी जो मेडिसिन उसमें प्रोमिनेंसी होती है वो है बेलाडोना की। देन इसके बाद आती है एंटिमटार्ट। एंटिमटार्ट मेडिसिन स्पेशली होती है जिन लोगों को गले में टिंगलिंग होता है, स्पेशली बच्चों में होते हैं कफ को अगर, तो उसके लिए एंटिमटार्ट दी जाती है। और स्पेशली उन लोगों को दी जाती है जिसमें एंटिमटार्ट में ये मेन सिम्टम होता है कि आपको, जो लोग बहुत ज़्यादा कूल जगह पे रहते हैं, कोई सीलेंट जगह पे उनके घर में सीलेंट वगैरह रहती है, बहुत जहाँ धूप वगैरह नहीं आती है, काफ़ी कोल्ड जगह रहती है, ऐसी जगह पर रहने वालों को अगर रिपीटेशन कफ आ रहा है, बार बार कफ हो रहा है, तो उनके लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन होती है एंटिमटार्ट। देन इसके बाद आती है मेडिसिन ड्रोसेरा। अगर आपकी कंडीशन का जैसे स्पेशली वूपिंग कफ वगैरह वाली है, आपको ड्राई कफ ज़्यादा हो रहा है, क्रॉनिक हो चुका है, तो उसके लिए मेडिसिन हो जाती है ड्रोसेरा। देन नेक्स्ट मेडिसिन है इपिकॉक। इपिकॉक मेडिसिन जो होती है, इपिकॉक स्पेशली नौशिया वोमिटिंग के लिए मेडिसिन मानी जाती है, जिसमें आपको ऐसा कफ हो रहा है कि जैसे आपने सुना होगा खांसते खांसते आपको वोमिटिंग जैसा लगना, नौशिया जैसे आ जाना, या फिर कई बार आपको वोमिटिंग भी हो जाती है। तो स्पेशली बच्चे होते हैं जो खांसते खांसते वोमिट कर देते हैं, उल्टी कर देते हैं, तो उनके लिए मेडिसिन हो जाती है इपिकॉक। देन अब नेक्स्ट आती है 5th मेडिसिन हिप्पासल्फ। हिप्पासल्फ मेडिसिन जो है स्पेशली जिन लोगों को बहुत ज़्यादा कोल्ड रहते हैं, सेंसिटिविटी रहती है कोल्ड से, बहुत सेंसिटिव रहते हैं, बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, मतलब नॉर्मल ठंड में जिन लोगों को, सभी लोगों को नहीं लग रही बट उनको लग रही क्योंकि वो काफ़ी सेंसिटिव है। अगर कूलर चल रहा है, फ़ैन चल रहा है, एसी है, तो नॉर्मल सभी को नहीं लग रहा होगा, बट अगर हिप्पासल्फ का पेशेंट होगा उसको बहुत ठंड लगेगी, तो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है वो। और साथ ही साथ को जैसे भी ठंड का वेदर होता है, वो ठंड में चला गया वो कहीं पे, तो ठंड की वजह से उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होना, और स्पेशली सपोरेटिव कंडीशंस जो होती हैं, जैसे निमोनिया हो गया आपका, ये कंडीशंस हो जाती है जिसमें आपका बलगम भी बहुत बन रहा है, तो उसमें मेडिसिन हो जाती है हिप्पासल्फ। तो आज मैंने आपको कफ के 10 मोस्ट रीजंस बताया और टॉप 5 मेडिसिन बताई। इसके अलावा भी कई सारी मेडिसिन होती हैं, बट सारी मेडिसिन तो मैं आपके साथ डिस्कशन नहीं कर सकती हूँ एक छोटे से वीडियो में। तो इसलिए प्लीज़ अगर आपके साथ कोई ऐसी प्रॉब्लम हो रही है और आपको नहीं इसमें कुछ वीडियो में समझ आ रहा है, आप इसके अलावा भी सिम्टम्स आ रहे हैं या कोई ट्रीटमेंट ले रहे हैं, तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए और अब मैं इसका आंसर मैं आपको ज़रूर दूंगी। और अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।